So today is 2nd of April 2020. Let us have a quick discussion of today's newspaper, The Hindu. आज के जो newspaper है उसमें ये सारे essential vocabulary words हैं. पहला, first is about sharp spike. Sharp spike means होता है sudden rise होना. जैसे COVID-19 के cases में अभी यहाँ पे sharp spike हुआ है. Rapid increase होना. Then pitch in. Pitch in का मतलब होता है to help out. Pitch in, to help out. Erratic. Erratic का meaning होता है unpredictable. जैसे इंडिया में जो मॉनसून होते हैं वो erratic होते हैं कई बार. Nebulized means fine spray. अभी anti-smog gun nebulized water को spray कर रही है. Then endorsement. Endorsement का मतलब होता है support करना, back करना. Then underscore. Underscore का meaning होता है emphasize. Emphasize करना. Then seventh is about flamboyant. Flamboyant का meaning होता है ostentatious. Means जो बहुत brightly है, heroic type का हो रहा है. That is flamboyant performance. Then tyranny. Tyranny का meaning होता है cruel. Bullseye. Bullseye means center of target. जैसे ये होता है ना, जिस पे अपन को निशाना लगाना है. So that is bullseye. So UPSC or your competitive exam or your any exam studies, this is your bullseye. Hit the bullseye. Then earmark. Earmark means होता है designate करना. Earmark this fund for this activity. तो उसको हम बोलते हैं earmark करना. Incubation. Incubation मतलब life होता है जब bacteria active हो जाता है. For example, incubation of this COVID-19 is around 14 days. Then plummet. Plummet का मतलब होता है fall होना, अचानक से गिर जाना. जैसे Sensex plummet हो गया है. Okay, so these are some vocabulary words जो अभी हम आगे paper में देखने वाले हैं. Again, if you come across any other important vocabulary word, do write it down along with its meaning in the comment section below. So today we are going to read about all these important topics. First is about India sees a sharp spike in infection. बहुत अचानक से नंबर बढ़ गया है. सेकंड इज अबाउट एंटी स्मोक गन इंस्टॉल्ड एट 14 लार्ज प्रोजेक्ट साइट्स. ये देखिए यहाँ पे ये एंटी स्मोक गन यहाँ पे इंस्टॉल की गई है. थर्ड इज अबाउट अनक्रिटिकल एंडोर्समेंट, सुप्रीम कोर्ट, मीडिया गाइडलाइन. एंड देन फोर्थ इज अबाउट द रिटर्न ऑफ द एक्सपर्ट. ये एडिटोरियल सेक्शन है. देन फिफ्थ इज अबाउट स्टिल नो बुल्सआई इन वॉल्यूम एंड वैल्यू. इन व्हाट? इन आवर डिफेंस, इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट, procurement. And then sixth is about thinking national, acting local. Think national करें and acting हम local करें. Then next is the battle to set oil prices. See, demand and supply. Demand oil की कम हो गई है, supply कम हो नहीं रही है, तो oil की price क्या हो गई है? नीचे plummet भी हो गई है. Then eighth is about lessons from Hubei. Hubei से ही ये COVID-19 आया था, but Hubei ने इसे according to Chinese government काफ़ी अच्छे से control किया है. So there are some lessons to be learned from Hubei provinces of China. Then next is about pay MG Narega workers in advance. ये बहुत important scheme है. It acts as an insurance. तो अभी critical time चल रहा है, तो MG Narega के जो laborers हैं, जो workers हैं, उनको advance payment का यहाँ पे बात है. 10th is about DRDO to make 5-layered mask. This is to fight COVID-19. Industry eye manufacture of 50,000 ventilators a month. Again, हम expect कर रहे हैं कि number of cases बहुत ज़्यादा होने वाले हैं, तो हम 50,000 ventilators per month का production कर रहे हैं. Mask, thermal scanner, इसका donation हो रहा है NDMA में. देन फूड क्राइसिस के बारे में पढ़ेंगे, बिकॉज जब भी कोई ऐसा एपिडेमिक होता है, इकोनॉमी हॉल्ट होती है, तो उसको फॉलो होता है फूड क्राइसिस. तो विल गेट टू नो अबाउट इट. देन 13th इज अबाउट इंडिया वेलकम्स घनीज टॉक टीम. ये हम अफगानिस्तान की पॉलिटिकल स्टोरी पे, पॉलिटिकल सिचुएशन पे एक कमेंट्री देखेंगे. देन 14th इज अबाउट ट्रंप रेडी टू हेल्प सऊदी और रशिया का जो प्राइस वॉर चल रहा है, और ये प्राइस वॉर किसका चल रहा है? ऑयल प्रोडक्शन. Then 15th is about India warns US, Iran warns US about this Patriot missile system. ये Patriot missile system है जो भी इराक में लगाने का बात है. Then 16th is about petrol prices hiked as BS6 fuel kicks in. And 17th है GST revenue drops below 1 lakh per, ये 1 lakh से कम हो गया है per month, GST revenue इस बार. Then next is Wimbledon. Wimbledon इस बार के cancel हो गए हैं. So today we are going to read about all these topics and some more in next 25 to 30 minutes. So let us start. All right, this is the first one. ये first, this is the first news item. India sees a sharp spike in infections. See,
इट इज़ ऑन एक्सपेक्टेड लाइन, हम प्रिपेयर हैं कि ये नंबर्स बढ़ने वाले हैं और काफ़ी बढ़ने वाले हैं, बट द सिचुएशन इज़ अंडर कंट्रोल। हेल्थ मिनिस्ट्री की एडवाइजरी है जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनको साइको सोशल मेजर्स देने की ज़रूरत है। साइकोलॉजिकल कंडीशनिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है ड्यूरिंग द टाइम ऑफ दिस सच टाइप ऑफ डिस्ट्रेस। ट्रेंड काउंसलर्स उनको विजिट करेंगे, रिलीफ कैंप में सपोर्ट सिस्टम बनाया जाएगा ताकि ये ऐसा एंजाइटी और इससे नहीं आए। रेलवेज मीनवाइल क्या कर रही है, कोचेज को मॉडिफाई कर रही है और वहाँ पर हॉस्पिटल्स बनाए जा रहे हैं। हमने देखा था ना, कोचेज को वेंटिलेटर्स लगा रहे हैं और मॉडिफिकेशन करके एक हॉस्पिटल रूम में कन्वर्ट कर रहे हैं आइसोलेशन रूम में। देन NPPA जो है उसने 24 कैटेगरी ऑफ मेडिकल डिवाइसेस को ड्रग्स की कैटेगरी में रख दिया है। ड्रग्स की कैटेगरी में रखने का ये मतलब होता है कि इसका 10% से ज़्यादा हाइक नहीं कर पाएंगे सप्लायर एट ए टाइम, तो इससे जो प्राइस का अचानक वॉलेटिलिटी हो जाता है, ड्रग का शॉर्टेज होता है, उससे ये चेक करेगा। NPPA है नेशनल फार्माक्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी। देन मिनिस्ट्री ऑफ आयुर्वेद योगा नेचुरोपैथी उनानी सिद्धा एंड होम्योपैथी आयुष मिनिस्ट्री, इसने कहा है कि हम सेल्फ केयर को भी इम्पोर्टेंस देना चाहिए। अगर आपका इम्यूनिटी स्ट्रांग होगा ना तो आप अटैक जो होता है उससे आप खुद को डिफेंड कर सकते हो। सो प्रिवेंशन इज़ ओके, बूस्ट करिए इम्यूनिटी एस्पेशली जो रेस्पिरेटरी, बिकॉज ये कोरोना वायरस फैमिली होती है, ये रेस्पिरेटरी डिसीजेज होती है, ब्रीदिंग एंड ऑल इसमें प्रॉब्लम होती है इसमें। सो दिस इज़ न्यूज़ नंबर वन। यहाँ पे देन पेज नंबर टू है, दिस इज़ पेज नंबर टू, सप्लाई अभी एरेटिक है। देन दिस इज़ पेज नंबर थ्री, पेज नंबर थ्री यहाँ पे बात है एंटी स्मोक गन्स इंस्टॉल्ड एट 14 लार्ज प्रोजेक्ट्स इन द कैपिटल। सी ये क्या है, ये ऐसी एंटी स्मोक गन है, स्मोक स्मोक प्लस फॉग बनाता है स्मोग। ओके, सो ये एक डिवाइस है जो स्प्रे करेगी नेबुलाइज्ड वाटर ड्रॉपलेट, यहाँ से नेबुलाइज्ड वाटर ड्रॉपलेट ऐसे स्प्रे करेगी थ्रू हाई प्रेशर प्रोपेलर टू कर्ब डस्ट पॉल्यूशन। तो जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं आपके वो इस नेबुलाइज्ड वाटर के कांटेक्ट में आएंगे और नीचे ऐसे गिर जाएंगे, सेटल हो जाएंगे। सो इससे क्या होगा, जो पॉल्यूशन होता है हवा में वो कम हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, 1447 लार्ज प्रोजेक्ट साइट्स हैं। तो सी 47 आइडेंटिफाइड प्रोजेक्ट साइट्स हैं जहाँ पे 20,000 स्क्वायर फीट से ज़्यादा का कंस्ट्रक्शन हो रहा है। तो ये कंस्ट्रक्शन होता है ना तो फाइन पार्टिकल्स हवा में ऐसे आ जाते हैं और वो पॉल्यूशन करते हैं, तो ये नेबुलाइज्ड गन उनको सेटल कर देगी। तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद 14 आउट ऑफ 47 में ही अभी इम्प्लीमेंट हुआ है। ये नेबुलाइज्ड वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स सेटल्स डाउन। सो दिस इज एंटी स्मॉग गन। देन दिस इज़ पेज नंबर फोर, राजस्थान में केसेस बढ़ रहे हैं, पंजाब में नए केसेस आ रहे हैं। दिस इज़ चाइनाज चेंगडू वर्क एज यूजुअल, केरला में केसेस हैं। देन दिस इज़ एडिटोरियल, दिस इज़ अनक्रिटिकल एंडोर्समेंट। सी सुप्रीम कोर्ट में अभी ये केस गया था कि जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं इसका अच्छे से डील नहीं किया गवर्नमेंट ने, तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी कहा है कि प्रोबिंग क्वेश्चंस ऑन द वे द गवर्नमेंट इज़ हैंडलिंग द पेंडेमिक। गवर्नमेंट का जो रोल है, एडमिनिस्ट्रेशन जैसे काम कर रहा है, उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे प्रोब का यहाँ पे ऑब्जर्वेशन लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने दो बातें कही यहाँ पे, पहली पुलिस का जो हार्श ट्रीटमेंट है, जैसे पुलिस डंडे भी मारे हैं काफ़ी लोगों को, तो पुलिस का जो हार्श ट्रीटमेंट है वो हार्श है बट अभी उसकी ज़रूरत है, अवॉइडेबल है बट ये नेसेसरी है, अदरवाइज पीपल इसको सीरियसली ले नहीं रहे थे। सेकंड जो माइग्रेंट वर्कर का अचानक से इतना भाग के जाना हुआ, you know, उसका रीज़न क्या है, उसका सबसे बड़ा रीज़न होता है ये फेक न्यूज़। ये अचानक से ऐसी अननेसेसरी बेसलेस एजम्पशन बेस्ड हाफ ट्रूथ फेक न्यूज़ ये अचानक से सर्कुलेट होने लग जाती है, अचानक से ये ट्रेंड होने लग जाती है। एंड बिकॉज वी नो ह्यूमन नेचर क्या होता है, जो मतलब थोड़ा मसाला टाइप होती है, डाउट्स क्रिएट कर रही है, एनजाइटी क्रिएट कर रही है, हम उस खबर को ज़्यादा देखना पसंद करते हैं, ये ह्यूमन साइकोलॉजी होती है। सो दैट इज़ वाई सच टाइप ऑफ न्यूज़ को एनकरेजमेंट मिलता है, हर कोई उसके बारे में बात करेगा, हर कोई उसको सपोर्ट करेगा, वैसे ही वीडियोज़ आएंगे, वैसे ही व्यूज़ आएंगे, तो वो अचानक से अनपैरेलल राइज हो जाता है, ट्रेंड होने लग जाता है। उससे क्या होता है, ये जो इस टाइप के वर्कर्स हैं ये सफ़र करते हैं। अभी जैसे COVID-19 के केसेस में बहुत सारी केसेस फेक न्यूज़ थी वो कम्प्लीटली, तो इसी ने इनको ट्रिगर किया, माइग्रेंट वर्कर्स को, ये डर गए, एनजाइटी आई, इनको लगा पता नहीं क्या होगा और ये अचानक भागना चालू कर दिया इन्होंने में। तो इन दी एंड यू वुड रियलाइज कि हु इज़ रिस्पॉन्सिबल, दिस फेक न्यूज़ इज़ रिस्पॉन्सिबल, ये सबसे बड़ा कल्प्रिट है, ये बहुत बड़ा डेंजर है, जस्ट लाइक एज कोरोना वायरस। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा डायरेक्ट द मीडिया टू रेफर टू एंड पब्लिश द ऑफिशियल वर्जन अबाउट द डेवलपमेंट।
इट डज़ नॉट इंटेंड टू इंटरफेयर विद द फ्री डिस्कशन अबाउट द पेंडेमिक। तो ये बात सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी ऑब्जर्व किया है, फॉर टाइम बींग उसने गवर्नमेंट को एक थोड़ा फ्री हैंड दिया है कि लेट यू हैंडल दिस पेंडेमिक। सो यहाँ पे जो बात है वो ये है कि एक डेली बुलेटिन लाओ, गवर्नमेंट जो है उसको भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ट्रांसपेरेंट रहे, ये नहीं कि वो सिटीजन से कुछ हाइड कर रही है या फिर ऑल ऑफ अ सडन नी जर्क रिएक्शंस आ रहे हैं। सो डेली बुलेटिन आना चाहिए, उस बुलेटिन में आप डेली का अपडेट्स दो, व्हाट इज़ द करेंट स्टेटस एंड अपडेट्स ऑफ दिस COVID-19। मेंटेन अ स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी, ये हम सबकी ज़रूरत है कि हम रेस्पॉन्सिबली बिहेव करें, एक्ट करें। एंश्योर दैट अनवेरीफाइड न्यूज़ केपेबल ऑफ कॉजिंग पैनिक इज़ नॉट डिसेमिनेटेड। ये अनवेरीफाइड न्यूज़ होती है, ये भी एक्सपोनेंशियल राइज होता है। सी अ फ्यू पीपल स्टार्ट सेंडिंग दैट न्यूज़, देन वो नंबर बढ़ता है और अचानक से वो स्काई रॉकेट हो जाता है। और जब सब कोई एक ही न्यूज़ पर बात करते हैं ना, तो वी स्टार्ट अज्यूमिंग इट टू बी ट्रू। सो फियर ऑफ बींग लेफ्ट आउट, ये ह्यूमन साइकोलॉजी होती है, हर किसी को लगता है ये जो फियर ऑफ मिसिंग आउट होता है। देन एंजाइटी होती है, ह्यूमैनिटेरियन डायमेंशंस पे हमें सोचने की ज़रूरत है इस एक्सेप्शनल टाइम पे। बट अगेन गवर्नमेंट पे भी क्वेश्चन करना ज़रूरी है, गवर्नमेंट से सवाल पूछना ज़रूरी है और गवर्नमेंट को ट्रांसपेरेंट रहना ज़रूरी है कि हाउ दे आर व्हाट मेजर्स दे आर टेकिंग टू हैंडल दिस COVID-19। और डेली बुलेटिन आइए, डेली रिपोर्ट दीजिए कि आज क्या काम है, क्या स्टेटस हुआ है। ये जिम्मेदारी है जनता के प्रति। देन दिस इज़ द ब्लेम गेम एंड दिस इज़ द रिटर्न ऑफ एक्सपर्ट। सी अगेन, अभी कुछ टाइम से ऐसा भी डिजिटल रिवॉल्यूशन के टाइम से ऐसा हुआ है कि जो एक्सपर्ट्स हैं इन्होंने बैकसीट ले ली थी, और अनइंटेंडेड बेनिफिट ऑफ द पेंडेमिक इज़ द रिटर्न ऑफ फैक्ट्स, ट्रूथ एंड एक्सपर्ट्स। अभी ये फिर से ये वापस इनका वैल्यू बढ़ रहा है एक्सपर्ट्स का। बट एक्सपर्ट्स होते क्या है, ये वो इंडिविजुअल्स हैं, कैन नॉट लीड हिज लाइफ डूइंग। सी एक्सपर्ट मीन्स यू हैव अ गुड नॉलेज इन सर्टेन सब्जेक्ट, यू हैव अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस, यू आर ट्रेन एंड यू आर देयर टू टीच इट दैट वे, सो देन यू मे बी कॉल्ड एन एक्सपर्ट। सो इंडिविजुअल कैन नॉट लीड हिज लाइफ डूइंग एवरीथिंग बाय हिमसेल्फ। हम एक ही इंसान सारे काम नहीं कर सकता है, उसको हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। लाइक आप बीमार होते हो तो यू कैन नॉट ट्रीट योर सेल्फ, यू नीड एन एक्सपर्ट। और एक्सपर्ट कौन होगा, डॉक्टर होगा। आप खुद ही से खुद का इलाज नहीं कर सकते। यू नीड फॉर एजुकेशन, एजुकेशन के लिए आप कहाँ जाते हो, स्कूल जाते हो, टीचर्स के पास जाते हो। टीचर्स क्या होते हैं, एक्सपर्ट्स होते हैं। सो वी नीड टू अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंस ऑफ एक्सपर्ट्स। यहाँ लिखा हुआ है कि शी इज़ नॉट जस्ट अ रोल ऑक्यूपेंट और बियरर ऑफ मेयर टेक्निक, बट इन्वेस्टिंग टाइम ऑन डेवलपिंग स्पेशल स्किल्स है उनके पास, अंडरस्टैंडिंग एंड स्टैंडर्ड्स ऑफ एक्सीलेंस इन हर फील्ड, ट्राइंग टू मेजर अप देम एंड होपिंग टू रेज द बार। शी बिकम्स अ रोल मॉडल फॉर अदर्स एंड अथॉरिटी, समवन हु कैन टीच अदर। सो दीज आर एक्सपर्ट्स। एक्सपर्ट्स आर पीपल विद स्पेशल स्किल्स एंड वर्च्यूज, विद लेजिटिमेट अथॉरिटी, एडवाइज एंड टीच। लॉन्ग ईयर्स ऑफ फॉर्मल ट्रेनिंग लगती है एंड एजुकेशन लगता है। तो डीनिग्रेटिंग एक्सपर्ट को अभी बीच में डीवैल्यू करने लग गया था। लाइक एवरीबडी व्हाट्सएप एंड फेसबुक एंड सोशल मीडिया में, दे डू नॉट हैव एनी नॉलेज बेस, दे डू नॉट हैव एनी एक्सपीरियंस, दे हैव नॉट डन दैट थिंग देमसेल्फ, बट दे आर टीचिंग अदर, दे आर टेलिंग अदर कि डू दिस, डू दैट, डू दैट। सो इससे क्या होता है, ये बैकफायर होती है ये सारी चीज़ें। सो गूगल, विकिपीडिया, व्हाट्सएप, इससे हम खुद ही का ट्रीटमेंट कर रहे हैं, ये चीज़ नहीं एडवाइजेबल होती है। इट पेज टू हैव टू फेथ इन एक्सपर्ट, दैट इज़ वाई एक्सपर्ट गाइडेंस इज इम्पॉर्टेंट इन लाइफ। सो सिचुएशन इज़ वर्स इन द सोशल साइंस एंड ह्यूमैनिटीज़। यहाँ पे सुपर कॉन्फिडेंट सेल्फ स्टाइल्ड हिस्टोरियंस होते हैं। अगेन हिस्ट्री भी एक सब्जेक्ट होता है, इसके प्रॉपर प्रोफेसर्स होते हैं, एक्सपर्ट्स होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं। बट दीज डेज वी कुड सी एवरीबडी इन सोशल मीडिया इज एन एक्सपर्ट ऑफ हिस्ट्री। नो, सो विदाउट एन आयोटा ऑफ डाउट, तो ये जो इन्फॉर्मेशन भी डिसेमिनेट होती है वो भी क्वेश्चनेबल होती है। तो द रिटर्न ऑफ एक्सपर्ट, इसमें एपिडेमिक के टाइम पे इनकी वैल्यू फिर से बढ़ गई है। यहाँ पे लिखा है स्टिल नो बुल्सआई इन वॉल्यूम एंड वैल्यू। सी वॉल्यूम मतलब क्वांटिटी, वैल्यू मतलब उसका वैल्यू कितना है। जैसे सपोज आपने 100 कुछ आइटम खरीदा और वो 100 आइटम का ही वैल्यू सपोज 1 लाख है, और आपने 1000 आइटम खरीदा बट इसका वैल्यू सपोज 1 रुपी है। ओके, सो दिस इज वॉल्यूम, नंबर कितना आ रहा है, और दिस इज वैल्यू, उसकी वैल्यू कितनी है। तो स्टिल नो बुल्स आई इन वॉल्यूम एंड वैल्यू। इंडिया का जो डिफेंस मॉडल है फेसेस चैलेंजेस डिस्पाइट द पॉजिटिव ट्रेंड सेट बाय मेक इन इंडिया। डिफेंस में हम बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं फॉरेन कंट्रीज में, बीट रशिया और बीट USA और इसराइल एट्सेट्रा, फ्रांस। सो स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट, एक इंस्टीट्यूट है सिप्री, इसकी रिपोर्ट में ये बोला है कि इंडिया में इम्पोर्ट तो फेल हुआ है एक्सपोर्ट का,
इंक्रीज़ हुआ है, मतलब जो इंपोर्ट करते हैं अपन बाहर से इक्विपमेंट, उसमें गिरावट आई है। बट वो गिरावट क्यों आई है पता है? उसके दो रीज़न है। पहला तो मेक इन इंडिया इनिशिएटिव से हमने खुद डोमेस्टिक प्रोडक्शन किया, बट ये छोटा रीज़न है। बड़ा रीज़न ये हुआ कि बहुत सारे जो डिले हो गए, जो बाहर से प्रोजेक्ट्स आने थे उसमें डिले हो गया, तो उसको हमको कैंसिल करना पड़ा, तो दैट इज़ वेयर डिलीवरी नहीं हो पाई। तो दो फैक्टर्स हैं यहाँ पे, मेक इन इंडिया इनिशिएटिव और डिले इन डिलीवरी। तो इससे कॉन्ट्रैक्ट्स ही कैंसिल हो गए, सो दैट इज़ वाई हमारा जो इम्पोर्ट है वो कम हुआ है। या डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर है, वाई इंडियन इंडिजीनसली डिज़ाइन डेवलप्ड एंड मैन्युफैक्चर्ड, मेक प्रोसीजर सिंपली। ये गवर्नमेंट ट्राई कर रही है कि प्रोसीजर को सिंपल बनाया जाए, लेस देन 10 करोड़ प्रोजेक्ट्स का, या जो MSME 3 करोड़ के प्रोजेक्ट के अंदर काम कर रहे हैं इंडिया में। देन पब्लिक सेक्टर ड्रिवन है, जो ग्रोथ हुई है ना उसमें ये पब्लिक सेक्टर ड्रिवन है। ये चार कंपनीज हैं, एक है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री लाइक OFK जबलपुर एंड ऑल, इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हल, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड एंड भारत डायनेमिक्स लिमिटेड, ये ही ज़्यादातर डिफेंस का प्रोडक्शन करती है। देन इम्पोर्ट कम हुआ है, जैसे ये कैंसिल हो गए, सी बिग टिकट प्रोजेक्ट्स थे, सुखोई 57 ये कैंसिल हो गया, 126 MMRC या राफेल लेना था, हमने उसकी बजाय 36 ही लिए, T-90 बैटल टैंक था ये डिले हो गया, सुख-30 कॉम्बैट एयरक्राफ्ट ये भी डिले हो गया, सबमरीन फ्रांस से लेनी थी ये भी कैंसिल हो गया है। तो इससे हमारा इम्पोर्ट कम हुआ है, बट अगेन दिस इज़ बिकॉज ऑफ दिस कैंसिलेशन, दिस इज़ नॉट बिकॉज कि हमने उसको सेल्फ सफिशिएंट हो गए हैं हम। एनकरेज प्राइवेट सेक्टर पार्टनरशिप। एक्सपोर्ट के अगर अपन ट्रेंड्स देखें तो ट्रेंड क्या चल रहा है कि एरोस्पेस कैटेगरी में काफ़ी ग्रोथ हुई है, वैल्यू काफ़ी इंक्रीज हुई है, स्मॉल नेवल क्राफ्ट्स जो होते हैं ये काफ़ी कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, अम्यूनिशन एंड आर्म्स लो है अभी भी, यहाँ पे ज़्यादा हम नहीं कर पा रहे एक्सपोर्ट। तो वॉल्यूम और वैल्यू दोनों में अपवर्ड ट्रेंड है, बट फिर भी ग्लोबली हम अनकॉम्पिटिटिव हैं, दिस इज़ नॉट सफिशिएंट। द सिल्वर लाइनिंग इज़ ग्रीन शूट्स हैं इमर्ज हो रहे हैं, मतलब फ्यूचर थोड़ा हमें ब्राइट नज़र आ रहा है यहाँ पे। देन दिस इज़ पेज नंबर 7, थिंकिंग नेशनल एक्टिंग लोकल, यहाँ पे बात किया है कोरोना वायरस प्रिपरेशन का। सी सार्स कोव 2 बैड शेप ऑफ इंडियन इकोनॉमी इससे बाहर आ गया है, प्रीकैरियसनेस इन द लाइव्स ऑफ मिलियसनेस, ये काफ़ी ज़्यादा ये इम्पैक्ट दे रहा है मिलियंस पीपल को। देन हेल्थ केयर और GDP है ये अगेन क्या है, फ्रेजाइल है, ब्रिक। यू कैन नॉट सॉल्व इंट्रैक्टेबल प्रॉब्लम्स विद द सेम थिंकिंग दैट प्रोड्यूस द प्रॉब्लम, ये बात कही थी आइंस्टीन ने। आपने एक अप्रोच लिया, उससे प्रॉब्लम आया, आप फिर से वही अप्रोच ले रहे हो, फिर वही अप्रोच ले रहे हो, फिर वही अप्रोच ले रहे हो, तो रिजल्ट्स भी हमेशा सेम आएंगे, प्रॉब्लम भी वही होगी। आपको इसे सॉल्व करना है तो देन यू हैव टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स और एक नए अप्रोच से उसे ट्राई करना पड़ेगा। तो जो प्लानिंग होती है इसमें चैलेंजेस क्या आते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल चैलेंजेस आते हैं और कॉम्पिटेंस आती है जनरली इंडिया में। कॉन्स्टिट्यूशनल चैलेंज क्या होते हैं कि हमें एनवायरनमेंट का ध्यान रखना है, इकोनॉमी का ध्यान रखना है, ह्यूमन डेवलपमेंट एंड राइट्स का ध्यान रखना है। देन शॉर्ट टर्मिज़म होता है, हम लंबे प्लानिंग नहीं करते, हम आज या कल छोटा शॉर्ट टर्म प्लानिंग करते हैं, हम लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं करते हैं। देन इलेक्टोरल डेमोक्रेसीज में ऐसा अक्सर होता है, बिकॉज 5 ईयर्स का मैंडेट है, इसके बाद वो सरकार रहेगी या नहीं रहेगी नोबडी नोज, सो इससे इनएफिशिएंसी आती है लॉन्ग टर्म प्लानिंग में। पावर टू एलोकेट पब्लिक मनी, अगेन इस पे कॉन्स्टिट्यूशनल चार्टर आना चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, हम जो पब्लिक पैसा दे रही है, सपोज अभी हम फंड्स में भी इतना पैसा लगा रहे हैं, पब्लिक जेनरसली डोनेट करी, इस पैसे का कैसे इस्तेमाल होगा, इसकी अकाउंटेबिलिटी सेट होना ज़रूरी होती है। तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, इसमें भी अक्सर टेंशन होते थे, जैसे पहले प्लानिंग कमीशन वर्सेज दिस अपना फाइनेंस कमीशन होता था, तो ये तो 280 कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होगी और PC नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती थी। तो कॉम्पिटेंस भी एक इशू आता है, इकोनॉमी जो होती है ना ये इंटरकनेक्टेड होती है, कॉम्प्लेक्स सिस्टम होता है, ह्यूमन सोसाइटी, नेचुरल एनवायरनमेंट ये सब आपस में जुड़े होते हैं, हेल्दी ग्लोबल सिस्टम ज़रूरी होता है, माइक्रो प्लानिंग इज़ इम्पॉर्टेंट। लाइक इंडिया कितना बड़ा कंट्री है ये देखा था ना हमने, ये 30 डिग्री का स्पैन है और ये 30 डिग्री का स्पैन ऐसा है। नो अबाउट दिस कोऑर्डिनेट ऑफ इंडिया, दिस विल हेल्प यू अलॉट इन अंडरस्टैंडिंग दिस न्यूज़पेपर, जो हमने NCERT में भी अभी देखा है, रीड दोज थिंग, ये जो बेसिक कोऑर्डिनेट्स, ज्योग्राफी, लोकेशन एंड ऑल। सो इंडिया बहुत बड़ा है तो दैट इज़ वाई हमें माइक्रो प्लानिंग की ज़रूरत है, जो तमिलनाडु में होगा वो शायद जम्मू एंड कश्मीर में वर्क नहीं करे। सो लोकलाइज सॉल्यूशन इज़ रिक्वायर्ड, सिस्टम रिफॉर्मर नॉट फंड एलोकेटर, ये हमें चाहिए।
फोर्स फॉर परसुएशन नॉट कंट्रोल सेंटर. प्रमोट करें लोकल सिस्टम को सॉल्यूशन टू नेशनल प्रॉब्लम, दैट शुड बी द वे फॉरवर्ड. देन यहाँ पे है द बैटल टू सेट ऑयल प्राइसेस. सी रशिया बोलता है हम प्रोडक्शन कट नहीं करेंगे, सऊदी बोलता है हम भी प्रोडक्शन कट नहीं करेंगे, पर डिमांड तो है ही नहीं, तो सप्लाई आ रही है, डिमांड कम हो रही है, तो प्राइस क्या होगा, फॉल हो जाएगा. सो डिमांड इज लेस, सप्लाई इज हाई, इंक्रीज इन मार्केट शेयर इज ऑल दे वॉन्ट. दे आर नॉट केयरिंग अबाउट दिस प्राइस ऑफ क्रूड ऑयल. ये भी डॉलर कितना 25-26 तक आ गया था. सो डिनाई इट टू द US शेयर शेल प्रोड्यूसर. अगेन एक थर्ड प्लेयर आ गया है अभी, वो है US. US के पास शेल गैस है और इसके रिजर्व हैं, तो इसको मार्केट शेयर देना नहीं चाहते ये लोग, रशिया भी और दिस सऊदी भी, तो ये दोनों प्रोडक्शन कट नहीं कर रहे हैं. इंडिया के लिए अगेन ये कैसा है, इंडिया के लिए बहुत अच्छा है, अभी हमको ब्रीदर मिल गया है इकोनॉमी में और हमारा ये कुशन की तरह काम कर रहा है, इंडिया इज़ वेरी हैप्पी अबाउट इट. देन दिस इज़ लेसन्स फ्रॉम हुबाई. हुबाई में सबसे पहले ये कोरोना वायरस आया था, उन्होंने कंप्लीट लॉकडाउन किया, एग्रेसिवली स्क्रीन किया, टेस्टिंग किया, हॉस्पिटल्स 7 डेज में हॉस्पिटल्स बना दिए थे. नाउ अगर हम चाइना ऑफिशियल फिगर्स देखें तो ये काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया है और ये हुबाई प्रोवेंसेस भी अब ओपन नॉर्मलसी की तरफ आ रहा है. देन दिस इज़ डेटा पॉइंट, अमेरिकाज बेन, अमेरिका को काफ़ी दिक्कत हो रही है अभी. देन पे MG नरेगा वर्कर्स इन एडवांस. सी अभी क्या हुआ, इकोनॉमी लॉकडाउन है तो जो डेली वेज वर्कर्स हैं इनको पैसे कहाँ से मिलेंगे, तो दैट इज़ वाई सजेशन है कि इनको जो MG नरेगा का 100 डेज एम्प्लॉयमेंट है वो एडवांस में ही पे कर दिया जाए. क्रिटिकल है लाइफलाइन फॉर द रूरल पीपल. सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स हैव रेंडर्ड ऑल वर्क अनफीजिबल ड्यूरिंग द लॉकडाउन. अब ये MG नरेगा क्या है, ये एम है टू एनहेंस लाइवलीहुड सिक्योरिटी इन रूरल एरिया. 100 डेज का वेज एम्प्लॉयमेंट पेड एक फाइनेंशियल ईयर में हर हाउस होल्ड में जिसका एडल्ट मेंबर वॉलंटियर करे टू डू अनस्किल्ड मैनुअल वर्क्स. दिस इज MG नरेगा, 2006 में आया था ये. देन दिस इज DRDO. नेक्स्ट इज पेज नंबर 9, लॉकडाउन इम्पैक्ट, एंड दिस इज DRDO. DRDO ने 5 लेयर का मास्क बनाया. मास्क आप देखना ऐसे लेयर्स होती है उसमें, तो 3 लेयर 5 लेयर मतलब प्रोटेक्शन बेटर है वहाँ पे. तो ऐसे 5 लेयर के मास्क DRDO बना रहा है, 20,000 5 लेयर्ड मास्क. ये नैनोटेक बेस्ड होंगे और इनका नाम N99 होगा. मॉडिफिकेशन कर रहे हैं वेंटिलेटर में. सी पहले एक वेंटिलेटर से एक पेशेंट को सप्लाई हो रही है, अगर उसमें अपन मॉडिफिकेशन करके 4 कर दें तो 1 वेंटिलेशन कैन हेल्प इन 4 पेशेंट्स. तो वो हमने क्या किया, ऑगमेंट कर ली अपनी कैपेसिटी. तो DRDO अभी इसमें इनोवेशन ला रहा है कि एक वेंटिलेटर से हम 4 पेशेंट्स को ट्रीट कर पाएँ. 50,000 लीटर का सैनिटाइजर बनाया है. वॉर फुटिंग पे काम हो रहा है ऑगमेंटिंग कैपेसिटी, मतलब गवर्नमेंट एक्सपेक्ट कर रही है केसेस अभी बहुत बढ़ने वाले हैं और हमें इन सब की ज़रूरत पड़ेगी. सो दैट इज़ वाई फॉलो द प्रोटोकॉल, फॉलो द गाइडलाइन, बी सेफ. देन इंडस्ट्री आई मैन्युफैक्चरर ऑफ 50,000 वेंटिलेटर अ मंथ. अगेन 50,000 वेंटिलेटर है और वेंटिलेटर भी किसको ज़रूरत पड़ेगा, जो क्रिटिकल पेशेंट्स होंगे. सो इंडस्ट्री आई इज़ मैन्युफैक्चर ऑफ दीज मैनी वेंटिलेटर्स. देन यहाँ पे मास्क और थर्मल स्कैनर अमंग 5.38 लाख आइटम डोनेट हुआ है. डोनेट किसको हुआ है, NDRF को. ND नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है ये, NDMA. NDMA एक्ट से बनी है, ये एपेक्स बॉडी है दिस डिजास्टर एंड ऑल वर्क के लिए. 2005 में बनी थी ये. प्राइम मिनिस्टर इसके एजेंसी के एग्जीक्यूटिव होते हैं और पेरेंट डिपार्टमेंट है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स. NDMA फुल बॉडी स्कैनर, डिजिटल थर्मोमीटर, फेस शील्ड, गॉगल्स मतलब आँखों में जो लगाते हैं गॉगल्स, ये सारी चीज़ें इनको डोनेट हुआ है. वॉलंटियर अवेयरनेस एंड लॉजिस्टिक हेल्प इज प्रोवाइड. सो अगेन यू वॉलंटियर. वॉलंटियर मतलब ये नहीं है कि आप टाटास ने 1,000 करोड़ दिए तो आप भी 1,000 करोड़. नो, यू जस्ट डू इन वॉट एवर लिमिटेड कैपेसिटी यू कैन हेल्प टू कॉन्ट्रीब्यूट. आप अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दो, एवरी कॉन्ट्रीब्यूशन काउंट्स. ओके, डजेंट मैटर हाउ स्मॉल और बिग इट इज. देन दिस इज फूड क्राइसिस. वर्ल्ड कुड फेस अ फूड क्राइसिस. ये UNWTO इन्होंने कुछ यहाँ पे ड्रॉ किया है. जैसे स्पेनिश फ्लू आया था, स्पेनिश फ्लू किससे आया था, H1N1 वायरस से 1918-19 में. इधर भी फ्लू के बाद क्या हुआ, फूड शॉर्टेज हुआ. 57-58 में एशियन फ्लू आया था, H2N2, अगेन 1.1 मिलियन पीपल. देन हांगकॉन्ग फ्लू था, H3N2. देन स्वाइन फ्लू 2009-10 में आया था, अलग इतने सारे पीपल, और अभी इतने सारे अफेक्टेड हैं, 43,000 पीपल आर डेड. ये डेड तो वायरस से हुए, अभी जो बाद में प्रॉब्लम आएगी वो आएगी फूड क्राइसिस की. सो दिस इज पेज नंबर 11. यहाँ पे अशरफ गनी टॉक टीम. सी जो इंडिया इंट्रा मतलब
विद इन अफगानिस्तान, इंटर मतलब बाहर, तो ये अभी इंट्रा अफगान टॉक्स है। घनी, अब्दुल्ला, अब्दुल्ला तालिबान, इन अभी कहाँ पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा है अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा। इंडिया के बेनिफिट के लिए क्या ज़रूरी है, स्टेबल और पीसफुल अफगानिस्तान होना चाहिए, दिस इज़ गुड फॉर इंडिया। देन अगेन मिस्टर ट्रंप कह रहे हैं कि रेडी टू हेल्प एंड सऊदी रशियन ऑयल प्राइस वॉर। ऑयल अभी 17 साल के सबसे लोवेस्ट में चल रहा है, ग्लोबल रिसेशन है, कोविड 19 है, मतलब डिमांड ही नहीं है ऑयल की। सऊदी लो कॉस्ट प्रोडक्शन में स्पेशलिटी रखता है, तो अभी सब क्या सोच रहे हैं कि मार्केट कैप्चर करो किसी भी तरह। देन 15th इज अबाउट दिस, ईरान वॉन्ट्स US आफ्टर इट डिप्लॉयज पैट्रियॉट टू इराक। ये काफ़ी फेमस मिसाइल सिस्टम है पैट्रियॉट। तो अभी जनरल सुलेमानी का असैसिनेशन हुआ था ईरान के थे ये, तो उसके बाद ईरान और USA के टेंशन काफ़ी एस्केलेट हो गए थे। अभी USA ने इराक में ये मिसाइल सिस्टम लगा दिया है, ये सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम है, मतलब सरफेस से हवा में ऐसे मिसाइल चल सकती है। ये US डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर इसने बनाया है, रडार कंपोनेंट होता है, मींस बाहर से कोई मिसाइल आ रही है उसको आइडेंटिफाई करेगा रडार और ये तुरंत यहाँ से फायर करेगा और उसको हवा में डिस्ट्रॉय कर देगा। सो दिस इज पैट्रियॉट मिसाइल सिस्टम। देन दिस इज अगेन पेज नंबर बिजनेस। RBI ने एक्सपोर्ट रूल्स में रिलैक्सेशन दिए हैं, पेट्रो प्राइसेस हाइक हो गई है BS6 के कारण। BS6 नॉर्म्स कब से आ रहे हैं, 1st of April से। क्रूड ऑयल का प्राइस कम हुआ, तो मतलब प्राइस कम होना चाहिए था, बट BS6 आ गया और ये BS6 फ्यूल बनाने में पैसे ज़्यादा लगते हैं, तो इसने उस कम हुई प्राइस को कंपनसेट कर दिया, तो प्राइस का भी एक्चुअल में कोई फॉल हुआ नहीं, इसने बढ़ा दिया, इसने कम किया था, तो प्राइस उतना ही बनी हुई है। ये BS6 जो होता है ना, ये इसके मैकेनिक्स दिए हैं कि 1st अप्रैल से है, काफ़ी एडवांस्ड है, पॉल्यूशन कम होता है, पॉल्यूटिंग कम होता है नेचर इसका। देन इधर ऑनबोर्ड डायग्नोस्टिक मैंडेटरी हो जाएगा। सो दीज आर सम मेजर्स जो हमने BS6 में लिए हैं। द होल आइडिया इज फ्यूल और जो बाहर फ्यूल का जो कंजम्पशन होने के बाद जो आउटपुट एग्जॉस्ट निकल रहा है वो पॉल्यूटिंग नहीं होना चाहिए। तो सी BS6 में सल्फर, डीजल, ये रिडक्शन होता है BS6 कॉम्प्लाइंट फ्यूल में। ओके, देन दिस इज नेक्स्ट वन इज अबाउट GST। रिमेंबर GST के 3 कीवर्ड्स हैं जो याद रखने चाहिए। पहला है वो इनडायरेक्ट टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स नहीं है ये। दूसरा ये कॉम्प्रिहेंसिव है, मतलब बहुत सारे दूसरे जो टैक्सेस थे, इनडायरेक्ट टैक्सेस थे, इसने उसको सब्ज्यूम कर दिया है। और थर्ड है ये मल्टी स्टेज्ड डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, मतलब हर डेस्टिनेशन में जो इनपुट हुआ स्टेज पे उस पे टैक्स लगेगा, और वो टैक्स पे हुआ ना तो प्रीवियस वाला टैक्स आप फाइल करके रिटर्न भी ले सकते हो उसमें। सो दिस इज मल्टी स्टेज डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स। तो नो दिस कीवर्ड, इनडायरेक्ट है, कॉम्प्रिहेंसिव है, मल्टी स्टेज डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। अब इसमें बहुत सारे लेविड बाय सेंटर, सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस को इसने ले लिया, जैसे एक्साइज ड्यूटी, देन CVD, सर्विस, कस्टम्स, सेंट्रल सरचार्जेस एंड सेसेस, स्टेट लगाता था VAT, सेल्स, लग्जरी, एंट्री, एंटरटेनमेंट, लॉटरीज एंड ऑल, इस सबको इनडायरेक्ट टैक्स को इसने सब्ज्यूम कर लिया है GST ने, और ये स्लैब्स आ गई हैं इसकी। ओके, देन दिस इज GST। तो GST का जो रेवेन्यू आ रहा है ये अभी भी उतना एक्सपेक्टेड आ नहीं रहा है, लाइक 1 लाख करोड़ से कम आया। जब ये आया था तो हम सोच रहे थे ये रेवेन्यू काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होगा, बट अगेन अर्ली प्रेडिक्शंस हम नहीं कर सकते हैं, स्टिल इट इज़ अर्ली, इट शुड बी स्टेबलाइज्ड इन अ ईयर और टू। देन यहाँ पे इंडाइसेस प्लमेट, स्टॉक मार्केट प्लमेट हो रहा है, शुगर का शॉर्टेज नहीं है, दिस इज शोकेस शिवाज नेचर, सी हैप्पी टाइम्स फ्रॉम अ बालकनी, बर्ड्स, ये कॉमन मैना है, दिस इज कॉमन मैना। देन दिस इज 14 ग्लोब ट्रॉटिंग विद अ माउस इन हैंड, ये है विम्बलडन जो कि कैंसिल हो गया है। विम्बलडन क्या होता है, सी एक होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, ग्रैंड स्लैम्स होते हैं ये, फ्रेंच होता है, विम्बलडन होता है, एंड देन US ओपन होता है। तो ये विम्बलडन जो है ये कैंसिल हो गया, ये 1877 से चला आ रहा है, ये लंदन UK में होता है और ये ग्रास कोर्ट में होता है। ऑस्ट्रेलियन किस में होता है, हार्ड में होता है, फ्रेंच किस में होता है, क्ले में, विम्बलडन होता है ग्रास में, US भी अगेन हार्ड इंडोर्स में होता है। सो दीज आर सम ग्रैंड स्लैम्स टूर्नामेंट। देन दिस इज स्पोर्ट्स सेक्शन। सो दिस इज टूडेज न्यूज़पेपर, आज हमने पढ़ा विम्बलडन, देन हमने GST रेवेन्यू के बारे में जाना, दिस इज BS6 फ्यूल, ये ईरान ने वॉर्न किया है, ये पैट्रियॉट मिसाइल सिस्टम है। देन ऑयल 17 साल के लो में है अभी क्रूड ऑयल, ये अफगानिस्तान में इंट्रा अफगान टॉक है, कोविड तो थ्रेट है ही, दूसरा जो थ्रेट है वो फूड क्राइसिस होना है। राबी क्रॉप्स की अभी हार्वेस्टिंग नहीं हो पा रही है, वर्कर्स नहीं मिल रहे हैं, तो फूड क्राइसिस का अभी यहाँ हमें थ्रेट लग रहा है। देन दिस इज
थर्मल स्कैनर डोनेशन एंड NDMA. ये क्या है, वेंटिलेटर अ मंथ डोनेट किए गए हैं यहाँ पे. DRDO 5-layer मास्क बनाएगा. दिस इज MG NREGA. नो अबाउट दिस MG NREGA, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. देन हुबाई से क्या लेसन सीख सकते हैं, द बैटल टू सेट ऑयल प्राइसेस. और ये जो आर्टिकल था वो था थिंकिंग नेशनल एक्टिंग लोकल. देन दिस वॉज अबाउट द लीड स्टिल नो बुलजाए इन वॉल्यूम एंड वैल्यू. डिफेंस जो है हमारा कम हुआ है इम्पोर्ट, बट वो इसलिए हुआ बिकॉज प्रोजेक्ट्स ही कैंसिल हो गए. देन दिस इज रिटर्न ऑफ द एक्सपर्ट्स, ट्रस्ट इन, बिलीव इन एक्सपर्ट्स. देन दिस इज अनक्रिटिकल एंडोर्समेंट, दिस इज सुप्रीम कोर्ट. अगेन दिस इज अवर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम ये पैनिक एनजाइटी अनवेरीफाइड न्यूज़ को हम ऐसा ट्रेंड नहीं करें. देन दिस इज एंटी स्मॉग गन 14 लार्ज प्रोजेक्ट साइट्स. और ये था इंडिया सीजर शार्प स्पाइक इन इन्फेक्शन. सो दिस इज 22nd ऑफ अप्रैल 2020. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. टेक केयर.